सो आप देख रहे हैं हमने ली है हल्दी यहाँ आधा चम्मच और आधा चम्मच हमने लिया है सेंधा नमक। गाइस आपको सेंधा नमक ही यूज़ करना है। जैसे कि आप जानते हैं प्रेग्नेंट और लैक्टेटिंग मदर्स दवाइयाँ नहीं ले सकती कोल्ड एंड कफ के टाइम, सो ये बेस्ट रेमेडी है उनके लिए। अब आप इस चम्मच को गैस पे रख दीजिए और इसको अच्छे से, इस मिक्सचर को आप अच्छे से भून लीजिए। सो गाइज ये सुपर सेफ़ है फॉर ऑल द प्रेग्नेंट एंड लैक्टेटिंग मदर्स। अब जब आपने इसको भून लिया है तो ये कुछ इस टाइप का पाउडर फॉर्म में हो जाएगा। आप इसको 2 मिनट ठंडा होने दीजिए और ठंडा होने के बाद आप इसको गर्म पानी के साथ ले लीजिए।